गाइस, पूर्व ब्लॉग्स में आप सबका स्वागत करता है न्यू ये वीडियो में। आज मैं आ चुका हूँ मेरे फार्म में। मेरा फार्म है इधर गांव में, तो मैं सिटी का जल्दी इमरजेंसी ने पड़ा, इसलिए ये वीडियो मैंने नहीं बना पाया। इमरजेंसी कार वाला इधर मेरे फार्म में आके मैं दिखा रहा हूँ मेरा फार्म में पूरा। ये हम यहाँ पे तुवेर बोलते हैं, गुजराती में इसको तुवेर बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं मालूम नहीं मेरे को। तो इधर फार्म में ये दवा का छंटकाव शुरू है अभी। तो अभी मैं खुद छांट रहा हूँ, लेबर लोग नहीं आया, एक ही लेबर आया और हम घर की फैमिली है। मैं, मेरे पापा और मेरे दादा है और मेरा भाई है, वो हम 3 लोग चला डाल रहे सीधा। ये ट्रॉली पे ही सीधा छांट रहे, इसलिए कोई दिक्कत नहीं हो रही। और ये मेरा फार्म है, ये तुअर बोलते हैं इसको, आप जो बोलते हो हिंदी में तुम समझ जाना। ये वीडियो में पूरा दिखा है। मेरा वीडियो अच्छा लगे ये मेरे दद्दू है, देख सकते हो मेरे दद्दू। ये पूरे फार्म के ओनर ये आप देख सकते हो सभी लोग।
ये बहुत बड़े होने रहे। ये खेत में भी देखो, ये कोरोना का नियम चालू रखते, देखो आप मास्क वास्क लगा के बैठे मेरे दद्दू खेत में। देखो यार मेरे दादा को बहुत जलसा है वे, देखो आप कुर्सी वुर्सी लगा के फार्म में शांति से बैठ के ने 75 ईयर्स के ओल्ड है मेरे दादा। दद्दू बोलता हूँ मैं। ये पूरा फार्म मेरे दद्दू का है, ये पूरा फार्म अकेले खेती करते अभी भी। 75 वो उसकी कार, ये कार दद्दू की कार है। और बुलेट भी मेरे दद्दू ने लेके दिए मेरे को घूमने के लिए, पर घूमने भेजते नहीं किधर भी ये दद्दू मेरे। ये बोल रहे थे दिवाली में भेजूंगा, देखता हूँ मैं। हे गाइस, कैसा लगा मेरा वीडियो फार्म वाला? ये पहला वीडियो है मेरा फार्म का। आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। ये दवा मैंने ये लगाई है, ईल की दवाई है। जो मेरी तुअर है उसमें बहुत सारी ईल आ चुकी है, इसलिए इसका छिड़काव हो रहा है। अभी भी स्टार्ट ही है। रात को 6 बजे तक स्टार्ट ही रहेगा ये पूरा प्रोसेस, जो ट्रैक्टर पे छांट रहे हैं। ये मेरा फार्म में बहुत मज़ा आता है मेरे को। मैं फार्म में आता हूँ घूमने के लिए। ये वीडियो में कोई बस मेरी यादगार के लिए बना रहा हूँ। मैं आज के 25 साल बाद भी देखूँगा ये वीडियो कि मैं ऐसे फार्म में आया था, मैंने वीडियो बनाया था। मैं देखूँगा और सबको दिखाऊँगा ये वीडियो कि भाई मैं इतने साल का था तो तभी देखो मैं ये फार्म में गया था मेरा खेत में, तो अच्छे अच्छे वीडियो बनाए थे मैंने। आप भी दे सकते हो। तो मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है मेरे फार्म। ये फार्म का फर्स्ट वीडियो है, पहले एक डाला हुआ था, उसमें बहुत मज़ा नहीं आया, इसीलिए मैंने ये दूसरा डाला। जब मेरे फार्म में मेरे को आता हो तो शांति मिलता है, रिलैक्स होते हैं सभी। काम रहता है थोड़ा बहुत, ज़्यादा काम हो जाता है, पर फार्म में बहुत मज़ा आता है। इधर की शुद्ध हवा होती है, हवा में इतना नेचुरल है ना, अलग ही मज़ा है। मैं सिटी में रहता हूँ, सिटी में चला जाऊँगा अभी रात को सिटी में। मैंने इधर गाँव में आके अलग ही मज़ा आता है। इधर मेरे फार्म में क्या हवा होती है, कोई प्रदूषण नहीं, कुछ नहीं, कोई साउंड भी नहीं। रात को तो सुनसान, बस अच्छा मज़ा आता है इधर। चलो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए।